क्या कफ सिरप बच्चों के लिए जहर बन सकता है? छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में कोल्ड ड्रिप सिरप ने 14 मासूम बच्चों की जान ले ली। लैब टेस्ट में खुलासा, सिरप में डाईएथिलीन ग्लाइकोल एक घातक रसायन पाया जाता है। डॉक्टर प्रवीण सोनी जो सिरप प्रिस्क्राइब करते रहे गिरफ्तार हो गए। तमिलनाडु के श्रीशन फार्मास्यूटिकल्स पर एफआईआर। सिरप पहले से प्रतिबंधित था, फिर भी बाजार में सरकार ने बैन लगाया। एसआईटी जांच शुरू। पहले भी 2022 में गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत हुई थी। सवाल यह है, क्या लापरवाही का यह सिलसिला रुकेगा? माता पिता सावधान, दवा देने से पहले जांच जरूरी। न्याय की उम्मीद बाकी है।